दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर मंगलवार रात एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। इथोपियन एयरलाइंस और एयर इंडिया विमान के पंख यानी विंग आपस में टकरा गए। हादसे में किसी भी हताहत होने की सूचना नहीं है। इथोपियन एयरलाइंस का विमान हवाई अड्डे पर खड़ा था। रात करीब 2 बजे विमान को पीछे लिया गया। इसी दौरान उसका दाहिना विंग पास खड़े एयर इंडिया विमान के बाएं विंग से टकरा गया। मामले में एयर इंडिया ने जांच के आदेश दिए हैं, जबकि इथोपियन एयरलाइंस की ओर से आधिकारिक सूचना नहीं आई। इससे पहले 7 मई 2017 को आईजीआई पर 2 विमानों के टकराने की घटना हुई थी। जेट एयरवेज के 2 विमान एयरपोर्ट पर आपस में टकरा गए थे। इसके बाद दोनों की उड़ान रोकनी पड़ी थी। दोनों विमानों में यात्रियों व चालक दल के सदस्यों की संख्या 200 से अधिक थी। और भी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल और जुड़े रहिए हर खबर के साथ सबसे पहले।